गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा एक्सपेरिमेंट है उसका एम है टू डिटरमाइन द मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस एंड द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर। यहाँ पर हमें जो है मेल्टिंग पॉइंट जो है वो फाइंड आउट करना है आइस का और बॉइलिंग पॉइंट वाटर का जो है फाइंड आउट करना है। तो देखिए, सबसे पहले आप मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट समझ लीजिए क्या होता है। मेल्टिंग पॉइंट वो टेम्परेचर होता है जिस पर सॉलिड जो होता है मेल्ट होता है और लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है, और बॉइलिंग पॉइंट वो टेम्परेचर होता है जिस पर लिक्विड जो होता है बॉइल होकर वेपर्स में कन्वर्ट हो जाता है। तो मेल्टिंग पॉइंट वो टेम्परेचर होता है जिस पर सॉलिड जो होता है गर्म करने पर लिक्विड में कन्वर्ट होता है, और बॉइलिंग पॉइंट वो टेम्परेचर होता है जहाँ पर हम लिक्विड को गर्म कर कर वेपर्स में कन्वर्ट करते हैं। तो अब देखिए, सबसे पहले जो है मैं आपको वीडियो दिखा देता हूँ जो इस एक्सपेरिमेंट से रिलेटेड है। मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस। द कांस्टेंट टेम्परेचर एट व्हिच अ सॉलिड चेंजेस टू अ लिक्विड is called the melting point of the solid. At the melting point, the solid and liquid phases exist in equilibrium. For a given substance, the melting point of its solid form is the same as the freezing point of its liquid form and depends on factors such as the purity of the substance and the surrounding pressure. For ice, the melting point is 0 degrees or 273 K. The chemical element with the highest melting point is tungsten at 3410 degrees, which is used for making filaments in light bulbs. The aim of this experiment is to determine the melting point of ice. Materials required: ice cubes, 250 ml beaker, thermometer suspended in a stand, glass rod, and a heating mantle which is used to control temperature and to get uniform heating. Procedure. First, suspend a thermometer using a clamp stand so that its bulb is at the center of the beaker, which is placed inside the heating mantle. Take some ice cubes and put them quickly in the beaker. Start heating the ice cubes by increasing the temperature of the heating mantle. Now, stir the ice cubes continuously using a glass rod and note the initial temperature, T1, that is at 0 degrees Celsius, when the ice starts melting. Continue the process of heating and stirring the ice cubes till the ice completely melts and converts to water. Again, note the temperature T2 when the ice has melted completely. We can observe that the temperature remains at 0 degrees Celsius. Now, take the mean of these two temperatures, T1 and T2, to find the melting point of ice. Since both the temperatures are at 0 degrees Celsius, we get the melting point of ice as 0 degrees Celsius. Precautions: ice cubes should be stirred continuously to maintain a uniform temperature throughout the experiment. The bulb of the thermometer should be kept surrounded with ice cubes. Thank you.
point of water. The boiling point of a liquid is defined as the temperature at which the vapor pressure of the liquid equals the atmospheric pressure surrounding the liquid. When water is heated, its molecules gain energy and the kinetic energy increases. On heating continuously, a particular temperature is reached where these molecules leave the surface in the form of vapor to produce a pressure above the water equal to the atmospheric pressure. This is the boiling point of water. The normal boiling point of water is 100 degrees. The boiling point of pure water increases on adding soluble substances such as sugar or common salt. Here in this experiment, our aim is to determine the boiling point of water. Materials required: distilled water, porcelain chips, beaker, delivery tube, rubber cork with two bores, boiling tube, thermometer, and a bottle. Procedure: take a small quantity of distilled water in a boiling tube and put 2 to 3 small pieces of porcelain chips in the tube. Fix a cork with two bores in the mouth of the boiling tube and clamp the tube to the stand. Insert a thermometer through one of the bores of the rubber cork and a delivery tube through the other bore. Insert the other end of the delivery tube in a bottle. This is to collect the condensed water. Heat the boiling tube by rotating it over the flame of a burner and note down the initial temperature at which the water starts to boil, T1. Continue to heat the water till the temperature becomes constant and the water continues boiling. Now, note down this constant temperature, T2. We can determine the boiling point of water by taking the mean values of these two temperatures, T1 and T2. Precautions: pieces of porcelain chips should be added to the water before heating the boiling tube. Water should be heated only by rotating the tube over the flame. बच्चे ये आपका दोनों एक्सपेरिमेंट थे। पहले में हमने मेल्टिंग पॉइंट निकाला था आइस का और दूसरे में हमने बॉइलिंग पॉइंट निकाला था वाटर का। देखिए पहले केस में हमने क्या किया था, यहाँ पर हमने एक बीकर लिया और बीकर के अंदर हमने आइस की क्यूब्स डाल दी और इसके आइस क्यूब्स के सराउंडिंग में हमने एक थर्मामीटर लगा दिया, सही, और धीरे धीरे ने आइस को गर्म करना चालू किया। तो आप ये देखेंगे धीरे धीरे टेम्परेचर जो होगा थर्मामीटर में वो आपको दिखेगा कि वो राइज हो रहा है और 0 डिग्री सेल्सियस पर जाकर वो क्या होगा, कॉन्स्टेंट हो जाएगा। 0 डिग्री सेल्सियस पर जाकर क्या होगा, वो कॉन्स्टेंट हो जाएगा और उसके बाद धीरे धीरे ये जो आइस की क्यूब्स होंगी वो मेल्ट होना चालू हो जाएंगी, वो लिक्विड में कन्वर्ट होना चालू हो जाएंगी। धीरे धीरे आइस जो होगी वो कम होती चली जाएगी और वाटर जो है वो ज़्यादा होता चला जाएगा। अच्छा आप ये ऑब्जर्व करेंगे कि जब तक सारा का सारा आइस वाटर में कन्वर्ट नहीं हो जाता है तब तक थर्मामीटर में जो रीडिंग आएगी वो 0 डिग्री सेल्सियस ही आएगी। क्लियर है? अब देखिए स्टार्टिंग में जब वाटर आइस मेल्ट होकर वाटर बनना चालू होती है उस वक्त जो टेम्परेचर होता है यहाँ का आइस क्यूब्स का इसका बीकर के अंदर का वो 0 डिग्री सेल्सियस होता है और जिस वक्त सारा का सारा आइस वाटर में कन्वर्ट हो जाता है तब भी जो इसका टेम्परेचर होगा
बीकर के अंदर का वो 0 डिग्री सेल्सियस ही होगा, मतलब वाटर का जो टेम्परेचर होगा 0 डिग्री सेल्सियस ही होगा। अब इस केस में देखिए, हम हीट तो कर रहे हैं मगर टेम्परेचर राइज नहीं हो रहा है। इस हीट को हम क्या बोलते हैं, हिडन हीट बोलते हैं। हिडन हीट मतलब लेटेंट हीट बोलते हैं। ये जो लेटेंट हीट होती है, ये आइस क्यूब्स के जो पार्टिकल्स के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है उसको तोड़ने के काम आती है। क्लियर है? तो लेटेंट हीट क्या होती है, लेटेंट हीट हिडन हीट होती है, इसे हम लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन बोलते हैं। लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन क्या होता है, ये वो हीट होती है जो कि हम सप्लाई करते हैं किसको, सॉलिड को, ताकि वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाए विदाउट रेजिंग इट्स टेम्परेचर, विदाउट रेजिंग इट्स टेम्परेचर। क्लियर है? अच्छा, अब आप ये देखेंगे, जो इनिशियल मतलब इनिशियली जब आइस मेल्ट होना चालू हुई थी उस वक्त 0 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर था, और जब सारी की सारी आइस मेल्ट होकर लिक्विड में वाटर के अंदर कन्वर्ट हो गई तब भी 0 डिग्री सेल्सियस ही टेम्परेचर था। तो डेट मीन्स जो मेल्टिंग पॉइंट होगा आइस का वो कितना होगा, 0 डिग्री सेल्सियस होगा। अच्छा, इसमें एक तो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, आप जो कॉन्स्टेंटली आइस को क्या करोगे, स्टेयर करोगे। क्लियर है? ताकि इवन हीटिंग हो सारे आइस क्यूब्स की। अगर आप स्टेयर नहीं करेंगे आइस को तो उस केस में क्या होगा, कहीं पे हीट ज़्यादा जाएगी कहीं पर हीट कम जाएगी। अच्छा, इसमें देखिए T1 और T2 क्या है। T1 जो है वो टेम्परेचर है जहाँ पर आइस इनिशियली मेल्ट होना चालू होती है। T2 वो टेम्परेचर है जहाँ पर पूरी की पूरी आइस जो है वो वाटर में कन्वर्ट हो गई है। ये दोनों ही 0 डिग्री सेल्सियस आती है, तो इनका मीन भी क्या आएगा, 0 डिग्री सेल्सियस ही आएगा। अब देखिए नेक्स्ट है, इसमें हमने बॉइलिंग पॉइंट जो है वाटर का फाइंड आउट करना था। तो यहाँ पे बच्चों हम क्या करते हैं, एक टेस्ट ट्यूब लेते हैं, उसके अंदर हम डिस्टिल वाटर डाल देते हैं, सही, और इसमें प्यूमिक स्टोन्स भी डाल देते हैं, सही, और फिर हम क्या करेंगे, इसको गर्म करेंगे। तो गर्म करने से यहाँ पर आपको एक थर्मामीटर हमने लगा रखा है, सही, और यहाँ पे एक कॉर्क लगा रखी है, उसके अंदर एक होल है, उसके अंदर से हमने एक डिलीवरी ट्यूब लगा रखी है, सही, और इसको हमने किसके अंदर डाला हुआ है, डिलीवरी ट्यूब को बीकर के अंदर डाला हुआ है। अब आप ये देखेंगे धीरे धीरे टेम्परेचर जो होगा इस वाटर का राइज होगा जब हम इसको गर्म करेंगे। क्लियर है? और जैसे ही 100 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर होगा तो आपको ये दिखेगा यहाँ से वेपर्स उठेंगे, सही, और वो वेपर्स डिलीवरी ट्यूब से इस बीकर में जाएंगे। क्लियर है? यहाँ पे टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस है, जैसे ही आपको दिखेगा कि टेम्परेचर यहाँ पर थर्मामीटर में 100 डिग्री सेल्सियस आ रहा है तो वेपर्स जो है वो डिलीवरी ट्यूब से यहाँ पर जा रहे हैं, सही। अच्छा, यहाँ पर वो जब वेपर्स यहाँ पर अंदर जाएंगे तो धीरे धीरे वो क्या होंगे, ठंडा होने चालू हो जाएंगे, तो वो दोबारा से यहाँ पे लिक्विड फॉर्म में इस बीकर के अंदर इकट्ठा होना चालू हो जाएंगे। तो आपको दिखेगा इनिशियली जब वेपर्स बनने चालू हुए हैं उस वक्त यहाँ का जो टेम्परेचर होगा वो कितना होगा, 100 डिग्री सेल्सियस होगा, सही, और उसके बाद टेम्परेचर जो होगा वो बिल्कुल भी नहीं बढ़ेगा, 100 डिग्री सेल्सियस ही रहेगा टेम्परेचर जब तक कि सारा का सारा पानी जो है वेपर्स में कन्वर्ट नहीं हो जाएगा। क्लियर है? इनिशियली पानी को आप गर्म करोगे उसका टेम्परेचर रेज होगा, 100 डिग्री सेल्सियस जाने के बाद वो क्या होगा, कॉन्स्टेंट हो जाएगा, उसके बाद जो भी आप उसको हीट दोगे तो उसका टेम्परेचर रेज नहीं होगा, वो फिर हीट जाएगी कहाँ, वो जो पानी है वाटर है उसके जो पार्टिकल्स के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है उसको तोड़ने के काम आएगी। क्लियर है? इसको भी हम क्या बोलते हैं, लेटेंट हीट बोलते हैं, लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन। लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन वो हीट होती है जो कि हम प्रोवाइड करते हैं किसको, लिक्विड को, ताकि उसकी स्टेट चेंज हो जाए विदाउट रेजिंग इट्स टेम्परेचर। अच्छा, यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है, ये जो बर्नर है इसको हिलाते रहेंगे, सही, टेस्ट ट्यूब के नीचे आप क्या करोगे, कॉन्स्टेंटली इसको हिलाते रहोगे ताकि ये यूनिफॉर्मली हीट हो टेस्ट ट्यूब। यहाँ पर भी बच्चों दो टेम्परेचर है, T1 जिस टेम्परेचर पर वाटर वेपर्स में कन्वर्ट होना चालू होगा वो 100 डिग्री सेल्सियस है, T2 वो टेम्परेचर जिस पर सारा का सारा वाटर वेपर्स में कन्वर्ट हो चुका होगा वो भी 100 डिग्री सेल्सियस है, तो इनका जो एवरेज होगा वो भी 100 डिग्री सेल्सियस ही आएगा।
अब बचा ये तो कुछ थ्योरी के क्वेश्चंस हैं, ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ। अब मैं आपसे इससे रिलेटेड एमसीक्यूज करवा देता हूँ। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है, इन द एक्सपेरिमेंट डिटरमिनेशन ऑफ मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस द रीडिंग ऑफ द थर्मामीटर शुड बी नोटेड। आप रीडिंग जो है थर्मामीटर की कब नोट करना चालू करेंगे? पहला, टेम्परेचर स्टार्ट राइजिंग, दूसरा, टेम्परेचर बिकम्स कॉन्स्टेंट, आइस स्टार्ट मेल्टिंग, होल ऑफ द आइस गेट्स मेल्टेड। क्लियर है? तो इसमें प्रॉपर आंसर क्या है बच्चों? बी, जब टेम्परेचर कॉन्स्टेंट होगा। जब आप आइस को मेल्ट करते हैं तो धीरे धीरे आइस का टेम्परेचर बढ़ता है, सही, और 0 डिग्री सेल्सियस आने के बाद वो कॉन्स्टेंट हो जाता है। और कब तक कॉन्स्टेंट रहता है? जब तक कि सारी की सारी आइस जो है वो वाटर के अंदर मेल्ट नहीं होती, कन्वर्ट नहीं होती है। तो बच्चों इसका बी जो है वो करेक्ट ऑप्शन है। सेकेंड पार्ट देखिए, इस वन ने कहा है, व्हेन वी ऑब्जर्व द मेल्टिंग ऑफ आइस, सही, व्हेन वी ऑब्जर्व द मेल्टिंग ऑफ आइस द मेल्टिंग पॉइंट ऑफ द आइस इज कॉन्स्टेंट टेम्परेचर एट विच बोथ आइस एंड वाटर आर प्रेजेंट, सही। मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है? एक ऐसा टेम्परेचर होता है जहां पर कि आइस और वाटर दोनों प्रेजेंट होते हैं। क्लियर है? अच्छा, जब मेल्टिंग पॉइंट से ऊपर जाओगे तो सिर्फ आपको वाटर दिखेगा, जब आप मेल्टिंग पॉइंट से नीचे आओगे तो उसमें क्या होगा, आपको आइस दिखेगी। क्लियर है? तो अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3। देखिए क्वेश्चन नंबर 3 में उन्होंने कहा है, टू स्टूडेंट अर्पित एंड रक्षिता आर आस्क्ड टू अरेंज द अपरेटस टू डिटरमाइन द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर। दो स्टूडेंट है अर्पित और रक्षिता, उन्होंने अपरेटस इस तरीके से अरेंज किए हैं और उनको बॉइलिंग पॉइंट फाइंड आउट करना है वाटर का, सही। और उन्होंने अपरेटस को अर्पित ने इस तरीके से अरेंज किया है और रक्षिता ने इस बी की तरह अरेंज किया है। अब इन्होंने कहा द डायग्राम इन विच अपरेटर्स आर करेक्टली अरेंज, आपको बताना है किस केस में जो है अपरेटर्स करेक्टली अरेंज हुए हैं। तो देखिए ए में देखते हैं, स्टैंड सही लगा हुआ है, थर्मामीटर बच्चों गलत लगा हुआ है। थर्मामीटर आपको जो है पानी के अंदर नहीं डालना है, क्लियर है? बाकी सब कुछ सही है, यहाँ पर थर्मामीटर सही लगा हुआ है। तो बच्चों यहाँ पे बी में गड़बड़ है, ए जो है सही है, थर्मामीटर को आपको अंदर नहीं डालना है। आइस के केस में हम अंदर डालते हैं, सही है, मगर इसमें वाटर के केस में हम अंदर नहीं डालते हैं, ये आपको बच्चों ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 4, इसमें ने कहा रीमा अर्चना शक्ति एंड लिया मेड द अरेंजमेंट 1, 2, 3, 4 फॉर द डिटरमिनेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर, विच वन ऑफ देम हैज मेड द करेक्ट सेटअप। आपको बताना है किसने करेक्ट सेटअप किया है। तो बच्चों ये क्वेश्चन तो मुझे दिख नहीं रहा है कहीं, ये फिगर थोड़ी एक्सचेंज हो गई थी। देखिए ये 4 सेटअप है, ये रीमा अर्चना शक्ति और लिया ने किया है, सही। आपको बताना है इनमें से कौन सा सेटअप जो है वो सही है। देखिए पहले में क्या गड़बड़ है, यहाँ पे कॉर्क लगी होनी चाहिए ना, नहीं तो सारे के सारे वेपर्स जो है वो
बाहर निकल जाएंगे। इसे बच्चों हमें फाइंड आउट क्या करना है, एक बार ये देख लेते हैं। बॉइलिंग पॉइंट जो है वाटर का, हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना है। अच्छा दूसरा देखिए, दूसरे में देखिए, ये जो डिलीवरी ट्यूब है, सही है, ये जो आपको डिलीवरी ट्यूब दे रखी है, ये पानी के अंदर जा रही है। जब आप पानी के अंदर डालोगे तो वेपर्स तो इसमें से जा पाएंगे ही नहीं ना बाहर, तो ये भी गलत है। सी बच्चों सही है। और डी देखिए, डी में डिलीवरी ट्यूब ही नहीं है जिससे कि वेपर्स बाहर जा पाए, तो यहाँ पर सी जो है वो सही है, थर्ड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हेन अ थर्मामीटर इज केप्ट इन द आइस द रीडिंग शोज डैट। देखिए जब हम थर्मामीटर को आइस के अंदर केप्ट करेंगे, रखेंगे, तो आपको इनमें से क्या ऑब्जर्व करने को मिलेगा? टेम्परेचर कीप्स इंक्रीजिंग, टेम्परेचर कीप्स डिक्रीजिंग, टेम्परेचर इंक्रीजेज फर्स्ट एंड देन डिक्रीजेज। टेम्परेचर फर्स्ट डिक्रीजेज एंड देन रिमेन्स कॉन्स्टेंट एट 0 डिग्री सेल्सियस। सही, तो आपको ये दिखेगा कि टेम्परेचर जो है पहले क्या होता है, इंक्रीज होगा बच्चों, सही है, और उसके बाद वो 0 डिग्री सेल्सियस पे क्या होगा, कांस्टेंट हो जाएगा। आप आइस को लाएंगे, आइस को बीकर में डालेंगे, उसको हीट करेंगे, तो धीरे धीरे टेम्परेचर क्या होगा, पहले बढ़ेगा, -2 -1 फिर 0 आ जाएगा, फिर 0 के बाद काफ़ी टाइम तक वो क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। तो बच्चों इसका डी जो है वो करेक्ट ऑप्शन है। अब देखिए सिक्स क्वेश्चन बच्चों आप पढ़ लीजिए, मैं आपको थोड़ा सा टाइम दे रहा हूं। देखिए इसमें उन्होंने कहा, स्टूडेंट सेटअप एन अपरेटस फॉर फाइंडिंग द मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस व्हेन हाफ ऑफ द आइस इज मेल्टिंग द टेम्परेचर शोन बाय द थर्मामीटर। सही, वो क्या होगा, 0 डिग्री सेल्सियस होगा। जब से आइस मेल्ट होना चालू होगी और जब तक आइस पूरी मेल्ट नहीं हो जाती, तब तक जो टेम्परेचर होता है वो 0 डिग्री सेल्सियस ही होता है। नेक्स्ट देखिए, अ थर्मामीटर हैज 20 इक्वल डिविजन्स बिटवीन 90 डिग्री सेल्सियस एंड 100 डिग्री सेल्सियस मार्क। अ स्टूडेंट वाइल डिटरमाइनिंग द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर फाइंड्स द मर्करी थ्रेड बिकम्स स्टेशनरी एट द 19th मार्क अबव 90 डिग्री सेल्सियस, ही शुड रिकॉर्ड द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर एज। देखिए इसमें उन्होंने कहा है, एक आपको थर्मामीटर दे रखा है, उसमें 90 से लेके 100 डिग्री सेल्सियस के बीच में 20 डिवीजन्स हैं, सही है? तो इसका मतलब 20 स्मॉल डिवीजन्स जो है वो किसके बराबर है, 10 डिग्री सेल्सियस के बराबर है। तो वन स्मॉल डिवीजन क्या होगा, 1/2 डिग्री के बराबर होगा, क्लियर है? तो ऐसे ही अब वो जब वो रीडिंग चेक कर रहा है तो वो 19th मार्क पर है, किसके ऊपर, 90 के ऊपर 19th मार्क के ऊपर है, सही। तो एक स्मॉल डिवीजन की वैल्यू हाफ डिग्री है, तो 19 स्मॉल डिवीजन की वैल्यू क्या होगी, 9.5 डिग्री। तो 90 के ऊपर 19th डिवीजन पर है ना, तो 90 में हम इसको ऐड कर लेंगे, तो जो टेम्परेचर होगा बॉइलिंग पॉइंट उसको ये मानना चाहिए 99.5 डिग्री, सही। 90 से 100 के बीच में 20 स्मॉल डिवीजन है, 20 स्मॉल डिवीजन की वैल्यू 10 डिग्री है, तो 1 स्मॉल डिवीजन की वैल्यू हाफ डिग्री होगी, तो 19 स्मॉल डिवीजन की वैल्यू क्या होगी, 9.5 डिग्री। तो 90 + 9.5 कितना आ जाएगा, 99.5 डिग्री सेल्सियस, ये बच्चों टेम्परेचर होगा। तो बच्चों इसका ऑप्शन बी आएगा, यहाँ गलती से डी लिखा हुआ है। अब देखिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 8, इसमें उन्होंने कहा, अ स्टूडेंट टेक्स सम वाटर इन अ बीकर एंड हीट्स इट ओवर द फ्लेम फॉर डिटरमाइनिंग द बॉइलिंग पॉइंट, ही कीप ऑन टेकिंग इट्स टेम्परेचर रीडिंग, ही वुड ऑब्जर्व दैट टेम्परेचर ऑफ वाटर। सही, देखिए
इसमें ने कहा बच्चे को जो है बॉइलिंग पॉइंट फाइंड आउट करना है किसका, वाटर का। तो उसके लिए वो क्या करता है, बीकर के अंदर पानी लेता है और उसको गर्म करता है। तो उस केस में होगा क्या, पहले तो टेम्परेचर ग्रेजुअली इंक्रीज होगा, सही, और उसके बाद 100 डिग्री सेल्सियस के बाद जाकर वो क्या होगा, कॉन्स्टेंट हो जाएगा, जब तक कि सारा का सारा वाटर जो है वेपर्स में कन्वर्ट नहीं हो जाता है। अब देखिए 9th क्वेश्चन है, इसमें उन्होंने कहा है इन द डिटर्मिनेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर करेक्ट रीडिंग इन द थर्मामीटर इज नोटेड व्हेन वाटर स्टार्ट बॉइलिंग होल ऑफ द वाटर इवेपोरेट्स टेम्परेचर स्टार्ट राइजिंग टेम्परेचर बिकम कॉन्स्टेंट। तो हमें जब लेनी होती है रीडिंग, जब टेम्परेचर कॉन्स्टेंट हो जाता है, सही। वाटर को आप बीकर के अंदर लेंगे, वाटर को गर्म करेंगे, धीरे धीरे इसका टेम्परेचर बढ़ेगा, जहाँ पर जाकर वाटर वेपर्स में कन्वर्ट होना चालू हो जाएगा तो आप देखेंगे टेम्परेचर जो होगा वो 100 डिग्री सेल्सियस पर कॉन्स्टेंट हो जाएगा, जब तक कि सारा का सारा वाटर वेपर्स में कन्वर्ट नहीं हो जाता है। अब देखिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 10, इसमें उन्होंने कहा एट 0 डिग्री सेल्सियस और 273 केल्विन द फिजिकल स्टेट ऑफ वाटर इज ऑब्जर्व्ड एज। देखिए 0 डिग्री सेल्सियस पर वाटर जो होता है वो लिक्विड और सॉलिड स्टेट दोनों में होता है, क्लियर है। अच्छा बिलो 0 डिग्री सेल्सियस वो सॉलिड फॉर्म में होता है, इसमें कुछ एक्सेप्शन है वो हम बाद में देख लेंगे। अच्छा 0 डिग्री सेल्सियस से 100 डिग्री सेल्सियस तक वो लिक्विड फॉर्म में होता है और 100 डिग्री सेल्सियस पर एग्जैक्ट वो लिक्विड और वेपर्स दोनों फॉर्म में होता है और 100 डिग्री सेल्सियस से ऊपर वो सिर्फ वेपर्स स्टेट में होता है। अब देखिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 11, इसमें उन्होंने कहा है इन द डिटर्मिनेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर इट इज एडवाइज टू पुट द बल्ब ऑफ द थर्मामीटर अबव द वाटर रादर देन इन वाटर। देखिए थर्मामीटर की जब भी हमें रीडिंग लेनी होती है तो हम वाटर के ऊपर उसको रखते हैं, वाटर के अंदर नहीं डालते हैं। इसके पीछे रीजन क्या होता है, इसके पीछे रीजन होता है टू मेक श्योर डैट बॉइलिंग पॉइंट इज एक्यूरेट इवन वेन द वाटर सैंपल कंटेन्स नॉन वॉलेटाइल इम्प्योरिटीज डिजॉल्व, क्लियर, ये इसका रीजन होता है बच्चों। अब नेक्स्ट देखिए फॉर द एक्यूरेट डिटर्मिनेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर वी यूज डिस्टिल वाटर, हम डिस्टिल वाटर यूज करते हैं, क्यों, डिस्टिल वाटर के अंदर कोई भी इंप्योरिटी नहीं होती है। अगर आप वाटर के अंदर कोई भी इंप्योरिटी मिलाते हैं तो उसका बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, वो बच्चों बढ़ जाता है। नेक्स्ट है बच्चों 13th क्वेश्चन, इसमें उन्होंने कहा है टू कंपाउंड्स ए एंड बी हैव बॉइलिंग पॉइंट एज 40 डिग्री सेल्सियस एंड 170 डिग्री सेल्सियस द नेचर ऑफ द कंपाउंड्स आर रेस्पेक्टिवली। देखिए जो कोवलेंट कंपाउंड्स होते हैं उनका बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है बच्चों, कम होता है, तो इसका मतलब ए जो है वो कोवेलेंट कंपाउंड होगा और जिसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होता है वो आयनिक कंपाउंड होते हैं, तो इसका मतलब बी जो होगा वो आयनिक कंपाउंड होगा। जो कोवेलेंट कंपाउंड होते हैं जिनमें कोवेलेंट बॉन्ड बनता है उनका जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो हमेशा कम होता है और जिनमें आयनिक बॉन्ड बनता है उनका बॉइलिंग पॉइंट हमेशा हाई होता है। अब नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 14, इसमें उन्होंने कहा है द इनफ्रेंस इज सॉलिड ड्रॉन बाय द टेम्परेचर वर्सेस टाइम ग्राफ आर। देखिए ये आपको ग्राफ दे रखा है टेम्परेचर वर्सेस टाइम ग्राफ दे रखा है, तो मैं इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए सबसे पहले क्या होगा, मान लीजिए आपने आइस को बीकर के अंदर लिया, उसको गर्म किया, 0 डिग्री सेल्सियस पर आइस जो है वो मेल्ट होनी चालू हो जाएगी और वो वाटर में कन्वर्ट हो जाएगी और काफ़ी देर तक, जब तक कि पूरी की पूरी आइस वाटर में कन्वर्ट नहीं हो जाती है उसका टेम्परेचर क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। जैसे ही सारी की सारी आइस वाटर में कन्वर्ट हुई उसका टेम्परेचर धीरे धीरे क्या होगा, बढ़ने लग जाएगा, क्लियर है। फिर 100 डिग्री सेल्सियस पर वो जाकर क्या होगा, कॉन्स्टेंट हो जाएगा और कब तक कॉन्स्टेंट रहेगा, जब तक कि सारा का सारा वाटर जो होता है वो वेपर्स में कन्वर्ट नहीं हो जाता है। तो इस केस में ये जो है वो मेल्टिंग पॉइंट बता रहा है किसका, आइस का, और ये जो है
टेम्परेचर, ये बॉइलिंग पॉइंट बता रहा है किसका, वाटर का, क्लियर है। यहाँ पर और यहाँ पर टेम्परेचर क्या रहता है, कॉन्स्टेंट रहता है। यहाँ पर जब तक पूरी की पूरी आइस लिक्विड में कन्वर्ट नहीं होती है, टेम्परेचर कॉन्स्टेंट रहता है। यहाँ पर जब तक ये सारा का सारा लिक्विड वेपर्स में कन्वर्ट नहीं होता है, वो टेम्परेचर जो होता है वो कॉन्स्टेंट रहता है। तो बच्चों इसमें सारे के सारे ऑप्शन जो है करेक्ट है। ड्यूरिंग मेल्टिंग पॉइंट, मेल्टिंग सॉरी, टेम्परेचर ऑफ द सब्सटेंस डज नॉट चेंज, सही है जी। मेल्टिंग पॉइंट के वक्त में, मेल्टिंग के वक्त टेम्परेचर जो है वो चेंज नहीं हो रहा है। टेम्परेचर राइजेज आफ्टर ऑल द अमाउंट ऑफ आइस मेल्ट, जब सारी की सारी आइस जो है वो बी पर मेल्ट हो गई है, उसके बाद उसका टेम्परेचर क्या हो रहा है, कॉन्स्टेंटली बढ़ रहा है, सही है भी। एट स्पेसिफिक टेम्परेचर वाटर स्टार्ट्स बॉइलिंग एंड टेम्परेचर रिमेन्स सेम ड्यूरिंग द कन्वर्जन ऑफ वाटर इंटू स्टीम, देखिए इस केस में यहाँ पर टेम्परेचर जो है फिक्स है और यहाँ पर वाटर जो है वो किस में कन्वर्ट हो रहा है, स्टीम में कन्वर्ट हो रहा है।